रुकें, क्या आपको पता है कि रमज़ान से पहले एक ऐसी दुआ पढ़ी जाती है जो हर मुसलमान को जानना चाहिए। अगर ये वीडियो आपके सामने आ गई है तो ये महज इत्तेफाक नहीं है, बल्कि हो सकता है अल्लाह ताला चाहते हो कि रमज़ान से पहले आप ये प्यारी सी दुआ मांग ले। देखिए, रमज़ान आने वाला है और रमज़ान से पहले एक ऐसी दुआ है जिसे अगर कोई पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसे रमज़ान का महीना ज़रूर नसीब फरमाते हैं। वो दुआ ये है, अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमज़ान, ए अल्लाह मुझे रमज़ान का महीना नसीब फरमा। आप इस दुआ को सिर्फ 3 मरतबा पढ़ लें और इस वीडियो को सिर्फ अपने तक ना रखें, बल्कि सवाब की नियत से दूसरों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो भी फ़ायदा उठा सके और आपको भी इसका अज्र मिले। अस्सलामु अलैकुम।